एक दिन स्कूल में ऐलान हुआ कि कल से छुट्टियां हैं। तोती के बच्चे खुशी से चहकने लगे। ये अब तो खेल ही खेल। घर आते ही सबने शोर मचा दिया। अम्मी, अब हम सिर्फ खेलेंगे। तोती ने मुस्कुराकर कहा, खेल जरूर, मगर पहले छुट्टियों का होमवर्क खत्म करो। बच्चे बोले, ओहो ठीक है अम्मी। फिर सबने होमवर्क मुकम्मल किया और फिर खुश होकर खेलने लगे। तो कमेंट में बताएं, क्या आपके बच्चों को भी छुट्टियां हुई हैं या नहीं? कमेंट करना ना भूलें। रुकें 1 मिनट, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दें। कल की वीडियो सबसे पहले आपको मिले। अल्लाह हाफिज।